Good morning, students. I hope that I'm audible to all of you. As I can check, Jitender sir, kindly raise your hand that I'm audible properly. Sound is quite audible. Okay, thank you very much. So, children, be open with the book if you have the book. That will be good enough for you to underline the words if we have any difficult words. That's okay. So let's just have the information of the lecture first. July 30, 2020, class 10, subject English, first flight. And this is lecture number 3, students. That means to keep pace with the lecture, you are supposed to go with the second also. And I hope that you must have gone. So let's continue. The chapter we are reading, The 100 Dresses 2 by Elzo Easter. Right? Today, we have a little more text. So you just need to concentrate on it. And we need to start immediately. Right, everyone? So let's see. On Saturday, Mary spent the afternoon with Peggy. Saturday ko jo hai, Mary ne apni dopahar jo hai Peggy ke saath vyatit ki. They were writing a letter to Wenda Petrunski. Aur unhone jo hai Wenda Petrunski ko letter likhne ki koshish ki. Wo letter likh rahe the Wenda Petrunski ko. It was just a friendly letter telling about the contest and telling Wenda she had won. Now you see, वो इतना means कोशिश कर रहे थे अपने feelings को show करने की. Wenda को letter लिख रहे थे और letter में क्या लिख रहे थे? They were just trying to inform her कि वो contest जीत चुकी है. इन contest के बारे में क्या हुआ, कैसे हुआ, और वो contest जीत चुकी है. Means वो जीत गई थी. Now they were writing the letter. They told her how pretty her drinks were. और वो जो है, they were trying to appreciate her, admire her, कि जो drawings उसने draw की थी, these were so much pretty. बहुत ही ज्यादा सुंदर थी, बहुत ही ज्यादा अच्छी drawings थी सारी की सारी जो Wenda ने draw की थी. And they asked her she liked where she was living and if she liked her new teacher. Aur saath ke saath batate batate wo question bhi poochte hain Wenda se ki bhai jahan par wo reh rahi hai kya wo us jagah ko like karti hai, pasand aayi usko wo jagah, if she liked kya usko wo jagah pasand aayi, aur jis naye school mein wo gayi hai wahan par jo uske teachers hain kya ye unko bhi pasand karti hai. Wenda se while appreciating, they are asking question to Wenda. Wenda से question भी करते हैं कि उसको अपनी जगह और उसके teachers जो हैं उसको पसंद आए, अच्छे लगे. They had meant to say they were sorry. Ultimate point was that they wanted to convey their sorry to her. अपनी sorry महसूस करा रहे थे वो उसको कि भाई हम sorry महसूस करते हैं what we did, but it ended up with their just writing a friendly letter. Lekin jo end hua uska kaise hua letter tha ki unhone ek friendly letter likha jaise ki aap kisi acche friend ko likhte ho. The kind they would have written to any good friend. Yani ki is tarah ka letter tha ki jab aap kisi apne acche dost ko letter likhte ho, acchi acchi baatein likhte ho, aisa letter tha wo. And they signed it with lots of x for love. Aur unhone sign kiya kafi acche acche x means hota lovable words. Lovable words उन्होंने उसके अंदर लिखे और उस लेटर को साइन भी किया. They mailed the letter to Bogin's Heights. देखो भाई बच्चों, only this Peggy and Maddy had only the address of Bogin's Heights. उनके पास नया एड्रेस तो नहीं था कि वो Wenda जो है कहाँ पर रह रही है, किस एड्रेस पर रह रही है, उनको ये तो नहीं पता था. सो उन्होंने क्या किया, जो पुराना एड्रेस था Bogin's Heights का, वहीं पर लेटर डाला, राइटिंग प्लीज फॉरवर्ड ऑन द एनवेलप. और एनवेलप के ऊपर उन्होंने लिख दिया प्लीज फॉरवर्ड. प्लीज फॉरवर्ड मींस जो पोस्ट ऑफिस है उसकी जो पीपल है वो गेस करते हैं कि शायद
उनको पता होगा व्हाट इज द न्यू एड्रेस ऑफ वेंडा। और जैसे ही ये लेटर वेंडा के लिए जाएगा बोबिन साइट के एड्रेस पर, तो उनको तो पता है कि वहां पे तो वो नहीं रह रहे हैं, तो वो क्या करेंगे, इसको आगे फॉरवर्ड कर देंगे वेयर शी इज लिविंग नाउ, कि जहां पर वो रह रही है। तो दे एक्सपेक्टेड लाइक दिस, इस तरह से उन्होंने उम्मीद की और लेटर को जो है बोगिंस हाइट के लिए फॉरवर्ड कर दिया। डेज पास, काफी दिन गुजर गए एंड देयर वाज नो आंसर, और कोई भी आंसर नहीं आया वहां से। बट द लेटर डिड नॉट कम बैक, परंतु लेटर भी वापस नहीं आया जो लेटर उन्होंने डाला। कई बार क्या होता है, व्हेन द लेटर डजंट रीच टू द एक्चुअल एड्रेस व्हिच वाज रिटन, यहाँ पर लिखा हुआ था उनके या लिखा होता है, तो क्या होता है कि लेटर जो है वापिस आ जाता है। ऐसा भी नहीं हुआ, बट द लेटर डिड नॉट कम बैक, सो मे बी वेंडा हैड रिसीव्ड इट। शायद वो अज्यूम कर रहे हैं इस बात को लेकर के दैट वेंडा हैड रिसीव्ड इट, उसने रिसीव कर लिया होगा वेंडा ने। परहैप्स शी वाज सो हर्ट एंड एंग्री, शायद वो गेस करते हैं कि वो हमसे बहुत ही ज्यादा हर्ट है और गुस्से में। हर्ट मीन्स नाराज है हमसे, हमसे तंग आई है वो पास्ट में, हमसे दुखी थी वो, लाइक दिस, और हमसे नाराज है बहुत ज्यादा। शी वॉज नॉट गोइंग टू आंसर, और वो जो है हमें आंसर करने वाली नहीं थी अब, राइट। यू कुडंट ब्लेम हर, तुम उसे ब्लेम नहीं कर सकते। This is all what they are talking or like assuming the things about their letter, their activities about Venda. This was all the assumption. So the next weeks went by and still Venda did not answer. पहले दिन गुजरे थे, अब सप्ताह गुजरे, काफी सप्ताह गुजर गए। Still Venda didn't answer. Venda ने अभी तक answer नहीं किया। Peggy had begun to forget the whole business. जो भी बातें हुई, जो भी कुछ उनके बीच में हुआ, पेगी ने तो सब कुछ भुला दिया था। Had begun to forget, भूलना शुरू कर दिया जो भी बातें, जो भी कुछ हुआ उनके बीच में। And और मैडी put herself to sleep at night making speeches about Venda. लेकिन जो मैडी थी ना, मैडी अपने आप को कैसे सुलाती थी, put herself to sleep at night, रात में वो अपने आप को कैसे सुलाती थी, वेंडा के बारे में बातें करती थी, अपने आप से स्पीच देती थी वेंडा को लेकर के, डिफेंडिंग हर फ्रॉम ग्रेट क्राउड्स, और कोशिश करती थी कि वे नाउ सी इट इज ऑल द अजम्पशन चिल्ड्रन व्हाट वी फाइंड, दिस इज ऑल द अजम्पशन। It is all the assumption, children. What we find, she is just assuming the things. Venda जो है अभी चीजों को जो है assume कर रही है. Sorry, Maddie जो है चीजों को assume कर रही है. Peggy started forgetting the things. उसने चीजों को भूलना शुरू कर दिया. और Maddie जो है उन चीजों को लेकर के क्या कर रही है? वो अपने आप को जस्टिफाई करने की कोशिश कर रही है। शी इज ट्राइंग टू जस्टिफाई हरसेल्फ। वो रात को जो है अपने आप से बातें करती है वेंडा के चीजों को लेकर के। कैसे वो बात करती है अपने आप से सोने से पहले, कि कुछ गर्ल्स जो है उनके आसपास खड़ी हुई है, गर्ल्स हु आर ट्राइंग टू टीज हर विद, कुछ गर्ल्स जो है खड़ी हुई है उसको टीज करने की कोशिश करती है, चिढ़ाने की कोशिश करती है उसको। और जब वो उसको चिढ़ाने की कोशिश करती हैं, that how many dresses have you got, कि आपके पास कितनी ड्रेसेस हैं, and before Venda could press her lips together in a tight line, the way she did before answering, अपना आंसर करने से पहले जब Venda अपने लिप्स को टाइट करती थी, means she used to feel shy, शर्माती थी, घबराती थी थोड़ा सा। So वो just assume कर रही है while lying on her bed, लेटे हुए, Maddie would cry out, stop! और Maddie जो है इस पर एकदम से चिल्लाएगी और उसको बोलेगी कि रुक जाओ, stop करो। Then everybody would feel ashamed the way she used to feel। और इस बात पर हर कोई जो है शर्म महसूस करेगा
जैसे कि वो वेंडा करती थी। अशेम्ड, अपने आप को लज्जित महसूस करेगा, शर्म महसूस करेगा कि जो भी वो कर रहे हैं दैट्स एब्सोल्युटली रॉन्ग, वो गलत है बिल्कुल एकदम से, ऐसा नहीं होना चाहिए। सो इस तरह की बातें जो है मैडी अज्यूम करती है अपने आप को लेकर के, अपने आप को कंसोल करने के लिए, सांत्वना देने के लिए कि भाई एटलीस्ट आई एम डूइंग समथिंग लाइक वेल थिंकिंग बिकॉज दे आर द किड्स। कुछ बच्चे एक्स्ट्रॉर्डिनरी होते हैं, कुछ चीजों को लाइटली लेते हैं, कुछ स्ट्रॉन्गली लेते हैं। सो शी वॉज लाइक दिस कि भी उसने चीजों को इमोशनली लिया, शी वॉज इमोशनली अटैच्ड, राइट। Now it was Christmas time and there was snow on the ground. और अब ये Christmas का समय आ चुका था, ग्राउंड पर जो है चारों तरफ स्नो थी, बर्फबारी जिसको हम कहते हैं। Christmas bells and a small tree decorated the classroom. Christmas की जो bells होती हैं और जो small tree होते हैं Christmas में, वो सारे के सारे जो है room के अंदर, classroom के अंदर उन्होंने decorate किया बच्चों ने। On the last day of school before the holidays, छुट्टियां होने से पहले, क्रिसमस की छुट्टियां होती हैं बच्चों, अ वीक और 10 days हॉलीडेज आर देयर इन द यूरोप ऑन द ईव ऑफ क्रिसमस। सो क्रिसमस के हॉलीडेज से पहले द टीचर शोड द क्लास अ लेटर शी हैड रिसीव्ड दैट मॉर्निंग, और जो उनकी टीचर थी मिस मेसन, वो जो है अपनी क्लास को, उन बच्चों को जो है लेटर दिखाती है और लेटर बताती है कि भाई शी हैड रिसीव्ड दैट मॉर्निंग, उसी सुबह जो है वो लेटर उसको मिला था, राइट। यू रिमेंबर वेंडा एट्रुनस्की, यू रिमेंबर वेंडा पेट्रुनस्की, क्या तुम्हें याद है वेंडा पेट्रुनस्की? वेंडा पेट्रुनस्की तुम्हें याद है, द गिफ्टेड लिटिल गर्ल हु वन द ड्राइंग कॉन्टेस्ट, जिसने जो है ड्राइंग कॉन्टेस्ट जीता था, दैट लिटिल आर्टिस्ट, वो छोटा कलाकार, मींस उस लड़की को जो है एड्रेस करती है इस तरह के अच्छे वर्ड्स के साथ, हु वन द ड्राइंग कॉन्टेस्ट, जिसने जो है ड्राइंग कॉन्टेस्ट जीता था। वेल शी हैज रिटन मी एंड आई एम ग्लैड टू नो वेयर शी लिव्स, भाई उसने मुझे जो है एक लेटर लिखा है और मैं उसकी इस बात से बहुत खुश हूं कि भाई मुझे अब ये पता चल गया कि वो कहां पर रहती है, टू नो वेयर शी लिव्स बिकॉज नाउ आई कैन सेंड हर मेडल। वो खुश इसलिए थी क्योंकि जो कॉन्टेस्ट में उसने मेडल जीते वो अब उसको मेडल भेज सकती है। आई वॉन्ट टू रीड हर लेटर टू यू, और मैं वो लेटर जो वेंडा ने भेजा है मुझे तुम सब के लिए पढ़ना चाहती हूँ, तुम सबको सुनाना चाहती हूँ, बताना चाहती हूँ। द क्लास सेट अप विद अ सडन इंटरेस्ट एंड लिसेंड इंटेंटली। Now you see children, जो क्लास थी बिल्कुल शांत माहौल में चुपचाप बैठ जाती है एकदम से, quietly and listened intently, बड़े ध्यान से सुनने की कोशिश करते हैं सारे के सारे बच्चे, the class students. Then teacher Miss Mason starts reading the letter. Dear Miss Mason, how are you and room 13? आप कैसे हो और रूम 13 के जो बच्चे जो स्टूडेंट्स हैं वो कैसे हैं? प्लीज टेल द गर्ल्स दे कैन कीप दोज 100 ड्रेसेस बिकॉज इन माय न्यू हाउस आई हैव 100 न्यू वंस ऑल लाइंड अप इन माय क्लोजेट। नाउ यू सी स्टूडेंट्स, वो हाल पूछने के बाद अपना टीचर का और क्लासरूम्स का, और क्या बोलती है कि भाई जितनी भी गर्ल्स हैं वो सारी की सारी मेरी 100 ड्रेसेस की जो ड्राइंग्स हैं उसको अपने पास रख सकती हैं, क्योंकि मुझे मेरे पास जो है और नई 100 न्यू ड्रेसेस है मेरे नए घर में जो मेरी क्लोजेट के अंदर रखी हुई है। आई वुड लाइक दैट गर्ल पैगी टू हैव द ड्राइंग ऑफ द ग्रीन ड्रेस विद अ रेड ट्रिमिंग। अब वो क्या कहती है कि भाई मैं ये चाहती हूँ, आई वुड लाइक दैट गर्ल पैगी, जो पैगी लड़की है वो ग्रीन ड्रेस ले ले जिसकी रेड ट्रिमिंग्स हुई है, ट्रिमिंग्स मींस झालर लगी हुई है रेड कलर की। एंड हर फ्रेंड मैडी, और उसकी जो फ्रेंड है पैगी की जो फ्रेंड है मैडी, टू हैव द ब्लू वन, और वो जो है ब्लू ड्रेस ले ले फॉर क्रिसमस, राइट। मींस ये ड्रेस करते हुए कहती है कि ये दो ड्रेसेस, ग्रीन तो पैगी के लिए और ब्लू मैडी के लिए। रिमेंबर स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन बनता है बेसिकली, राइट।
आई एम क्रिसमस पर कहती है आई मिस दैट स्कूल एंड माय न्यू टीचर डज नॉट इक्वलाइज विद यू, फिर मैं आपको और अपनी स्कूल को जो है याद करूंगी और जो मेरे नए टीचर हैं आप लोगों के साथ, यानी कि मिस मैसन जो टीचर थी इक्वलाइज मींस अभी तक इतने उनकी बॉन्डिंग अंडरस्टैंडिंग्स नहीं हुई है, दैट्स व्हाई शी इज सेइंग और कोटिंग दिस दैट डज नॉट इक्वलाइज, बराबर नहीं है विद यू, मैरी से मिस मैसन से बात कर रही है, मैरी क्रिसमस टू यू एंड एवरीबॉडी, और वो ये एड्रेस करते हुए कि मैरी क्रिसमस टू यू एंड एवरीबॉडी ये बोल करके योर्स ट्रूली वेंडा पेट्रोनस की, आपकी वेंडा पेट्रोनस की लेटर खत्म कर देती है, मिस मैसन जो है लेटर को खत्म कर देती है। Now, this was the letter, students. You just need to understand a few points I have been mentioned here, which are really understandable. We need to be conscious enough. Well, let's go to next. On the way home from school, Maddie and Peggy held their drawings very carefully. जब वो स्कूल से छुट्टियों के लिए अपने घर जा रहे थे, basically, because Christmas Eve was there and they had holidays. So, वो अपनी जो ड्रॉइंग्स उनको मिली थी फ्रॉम वेंडा वो उनको बड़े ध्यान से पकड़े हुए थे carefully. All the houses had wreaths and holly in the windows. घरों की जो खिड़कियां हैं विंडोज हैं उन पर मालाएं क्रिसमस पेड़ की चीजें जो भी क्रिसमस से रिलेटेड डेकोरेटिव मटीरियल्स होता है वो सारा लटका हुआ है उन्होंने डेकोरेट किया हुआ है आउटसाइड द ग्रोसरी स्टोर के बाहर वो बताती है हंड्रेड्स ऑफ क्रिसमस ट्री खड़े होना मीन्स वहां पर जो है जो ट्री थे वो खड़े हुए थे दीज वर एक्चुअली आर्टिफिशियल ट्रीज स्टूडेंट्स डेकोरेटिव ट्रीज वी कैन कॉल एंड इन द विंडो कैंडी पेपर मिंट स्टिक्स और कैंडी के जो पेपर मिंट्स होते हैं उनको पेस्ट किया गया है स्टिक किया गया है एंड कॉर्न्यूकोपियास शाइनी ट्रांसपेरेंट पेपर डेकोरेटिव कंटेनर्स होते हैं जिनकी वजह से ये सारा डेकोरेट किया जाता है इट ऑल लुक्स लाइक डेकोरेटिव राइट दीज आर दीज सॉर्ट्स ऑफ थिंग्स आर व्हिच आर यूज्ड इन ऑन द ईव ऑफ क्रिसमस और टू जस्ट डेकोरेट द हाउस शॉप्स और द सॉर्ट ऑफ थिंग्स राइट दीज सॉर्ट ऑफ थिंग्स आर यूज्ड देयर शाइनी ट्रांसपेरेंट पेपर वर स्ट्रंग मीन्स थोड़ा सख्त टाइप का जो होता है द एयर स्मेल्ड लाइक क्रिसमस एंड लाइट shining everywhere reflected different colors on the snow aur hawa mein jo hai christmas ki wajah se fragrance ki wajah se ye sara mehsoos ho raha tha they could smell it ki christmas aa chuka hai lighten charon taraf chal rahi hain it was all our colorful like snow bhi colorful ho chuki thi sari cheeze colorful lag rahi thi on the eve of christmas when they were going to home boy said Peggy पैगी ने कहा कि बॉय को एड्रेस करते हुए दिस शोज शी रियली लाइक्स अस सॉरी स्टूडेंट्स पैगी जो है बॉय को एड्रेस करते हुए कहती है दिस शोज ये ऐसा दिखाता है शी रियली लाइक्स अस कि वो हमें पसंद करती है इट शोज शी गॉट आवर लेटर ऐसा प्रतीत होता है इस बात से ऐसा लगता है कि उसे हमारा लेटर मिल चुका था शिकवा का लेटर उसको लेटर मिला एंड दिस इज हर वे ऑफ सेइंग और ये उसका तरीका था अपनी बातों को कहने का कि भाई हाँ ऐसे दैट एवरीथिंग इज ऑल राइट कि सब कुछ ठीक है बिल्कुल एंड दैट्स दैट और ये है दैट दे गॉट द ड्रेसेस एंड शी वाज टॉकिंग रियली गुड in the letter actually which was sent by Venda based on that letter wo apni baaton ko kehne ki koshish kar rahi hai ki sab kuch sahi hai aisi koi badi baat nahi hai I hope so said Mary sadly udasi bhare mahol mein udasi bhare muh se jo hai wo kehti hai ki ha mujhe bhi ummeed hai I hope so means aisa hi hai she felt sad wo badi udas thi because She knew she would never see the little tight-lipped polished girl again and couldn't ever really make things right between them. Now you see, वो बड़ी उदास थी इस बात को लेकर कि उसे पता था she would never see the little tight-lipped polished girl कि उस polished
गर्ल सेज के छोटे छोटे लिप्स थे वो टाइट रखती थी बिफोर सेइंग एनीथिंग कि उससे अब दोबारा मिल नहीं पाएगी एंड couldn't ever really make things right. और उनके बीच में जो गलत फहमियां हुई हैं ये उनको कभी भी ठीक नहीं कर पाएगी. इस बात को लेकर के मैडी थोड़ी उदास थी, सैड थी. शी वेंट होम एंड शी पिंट हर ड्रॉइंग ओवर अ टोन प्लेस इन द पिंक फ्लावर्ड वॉलपेपर इन द बेडरूम. उसके रूम के अंदर बेडरूम पर जो वॉलपेपर लगा हुआ था वो थोड़ा सा फटा हुआ था, टॉर्न था. उस फटी हुई जगह पर उसने जो है वो जो ड्राइंग उसको मिली थी ब्लू कलर के लिए ड्राई सी, उसको वो वहां पर पिन कर देती है, हैंग कर देती है, लटका देती है पिन करके. ठीक है. द शैबी रूम केम अलाइव फ्रॉम द ब्रिलियंसी ऑफ द कलर्स. और जो फटा पुराना जो कमरा था, शैबी मीन्स वाज नॉट कलरफुल, सिर्फ एक उस ड्राइंग की वजह से, ब्रिलियंसी की वजह से कलरफुल हो जाता है, रंगीन हो जाता है, बड़ा अच्छा लगता है. देखो बच्चों इसमें क्या होता है, एक एडियम है इंग्लिश में, ब्यूटी लाइज इन व्यूअर्स आईज, राइट, कि सुंदरता जो होती है वो देखने वाले की आंखों में होती है, राइट. अगर चाहे चीज कितनी ही बुरी क्यों ना हो, अगर वो चाहे तो उसे लाइक कर सकता है, उसके बारे में कुछ कुछ अच्छी बातें लिख सकता है. सो रूम वाज शैबी, लेकिन उस छोटी सी ड्राइंग की वजह से उसको जो है, मैडी को जो है, अपना रूम बिल्कुल कलरफुल लगा, अच्छा लगा. मैडी सैट डाउन ऑन हर बेड एंड लुक्ड एट द ड्राइंग. और मैडी जो है अपने बेड पर आराम से बैठ जाती है और आराम से बैठ करके जो है मैडी ड्राइंग की तरफ कॉन्स्टेंटली ध्यान से देखती है. शी हैड स्टूड बाय एंड सेड नथिंग. और सोचती है कि भाई जब वो गर्ल्स उसकी फन किया करती थी, मेड फन ऑफ वेंडा, वो खड़ी रहती थी उनके साथ, स्टूड बाय एंड सेड नथिंग, लेकिन कुछ कहती नहीं थी. शी शुड हैव सेड दिस इन फेवर ऑफ वेंडा बेसिकली, बट वेंडा हैड बीन नाइस टू हर एनीवे. लेकिन वेंडा जो है उसके लिए कितनी सही रही, अच्छी रही. एनीवे टीयर्स ब्लर्ड हर आईज मीन्स उसकी आंखों से आंसू बह पड़े हैं ये सोच करके. एंड शी गेज्ड फॉर अ लॉन्ग टाइम एट द पिक्चर. और वो काफी लंबे समय के लिए जो है पिक्चर को जो है घूरती रहती है, देखती रहती है. देन हेस्टली वो घूरती रही उस पिक्चर को, कॉन्स्टेंटली ध्यान से देख रही, बिकॉज शी वॉज इमोशनली अटैच्ड. Then hastily she rubbed her eyes and studied it intently. फिर वो अपनी आंखों को जो है रब करती है, मसलती है, और बड़े ध्यान से, intently means बड़े ध्यान से देखने की कोशिश करती है. The colors in the dress were so vivid. जो colors के dress के बड़े ही अलग अलग तरह के थे, विभिन्न प्रकार के थे, vivid, विभिन्न प्रकार के colors थे, that she had scarcely noticed the face and head of the drawing. Scarcely means बड़ी मुश्किल से उसने जो है notice किया था जो drawing का face जो था और head जो था उस drawing का. But it looked like her. लेकिन अब वो जब देखती है देखने में बिल्कुल ऐसा लगता है कि ये तो उसका ही face है. इसका मैडी का. मैडी जब बिल्कुल ध्यान से देखती है, she tries to concentrate, focus करती है, तो क्या पाती है कि ये तो उसका ही चेहरा है, ये तो उसका ही face है, right? But it looked like her, Mary, it really looked like her own mouth. अपने आप से कहती है तो बिल्कुल मेरा ही चेहरा है, बात करती है. Really looked like her own mouth, उसी की तरह बिल्कुल मुंह है. Why it really looked like her own self, क्यों ये ऐसा लग रहा है कि उसी की तरह है. Vanda had really drawn this for her, क्या Vanda ने ये पिक्चर जो है स्पेशल उसी के लिए बनाई है, मतलब मेरे लिए बनाई है. Mary is thinking like this, excitedly, बड़ी excited हो जाती है. She ran over to Peggy's. और तेजी से दौड़ करके पैगी के घर जाती है मैडी. मैडी जो है तेजी से दौड़ती है और दौड़ करके पैगी के घर जाती है, क्योंकि उसने क्या देखा कि जो ब्लू वन की ड्रेस थी इसके अंदर जो पिक्चर थी, एक्चुअली जो फेस था, जो हेड था ड्राइंग का, वो कहती है कि तो माउथ मेरा है, ये तो फेस मेरा है बिल्कुल एकदम से.
एक्साइटेड हो जाती है बिल्कुल एकदम से, और पैगी के घर जाती है दौड़ करके भाग करके, पैग, और जोर से बोलती है पैग। शी सेड, उसने कहा, लेट मी सी योर पिक्चर, मुझे जो है तुम्हारी पिक्चर भी देखने दो। मैडी जो है इस तरह से एड्रेस करती है पैगी को, बोलती है कि मुझे भी जो है तुम्हारी पिक्चर देखने दो, कैसी है तुम्हारी पिक्चर ये, लेट मी सी। व्हाट्स द मैटर, आस्क्ड पैगी एज दे क्लटर्ड अप टू हर रूम वेयर वेंडा'स ड्रॉइंग वाज लाइंग फेस डाउन ऑन द बेड। मैडी केयरफुली रेज्ड इट। व्हाट्स द मैटर, पैगी ने क्वेश्चन पूछा वेंडा मैडी से कि क्या हुआ। जैसे ही वो क्लटर्ड मींस होता है ऊपर की तरफ जा रहे थे, अप टू हर रूम, क्लटर्ड मींस पहुंचना जाना, वो जा रहे थे वेंडा, वेयर्स वेंडा, वेंडास ड्रॉइंग वाज लाइंग, जहां पर वेंडा की जो ड्रॉइंग थी वो पड़ी हुई थी, फेस डाउन ऑन द बेड। तो एक्चुअल उसकी ड्रॉइंग थी उसका फेस डाउन था बेड की तरफ, यानी कि उल्टी पड़ी हुई थी। सॉरी स्टूडेंट्स, मैडी केयरफुली रेज्ड इट। मैडी ने बड़े ध्यान से इसको उठाया, ऊपर किया बड़े ध्यान से केयरफुली। लुक शी ड्रू यू, देखो वेंडा ने तुम्हें ड्रॉ किया, दैट्स यू, ये तुम हो। वहीं पैगी ने भी अभी तक जो है उस ड्रॉइंग पिक्चर को जो बड़े ध्यान से नहीं देखा था। यू नो समटाइम व्हाट हैपेंस चिल्ड्रन, वी जस्ट वॉच बट नॉट कॉन्स्टेंटली एंड डीपली, पर हम देखते हैं उसको ऐसे ही लेकिन ध्यान से नहीं देखते हैं कभी भी, जिसकी वजह से जो पेंटिंग जो ड्रॉइंग होती है उसकी कुछ चीजें जो है मिस हो जाती है, एंड नेवर कॉन्सेंट्रेट ऑन सच थिंग। सो मैडी बोलती है लुक शी ड्रू यू, कि उसने जो है तुम्हें बनाया है, दैट्स यू। शी एक्सक्लेम्ड, बोलती है, एंड शी एंड द हेड एंड फेस ऑफ दिस पिक्चर डिड लुक लाइक पैगी, और जो इस पिक्चर का हेड था और जो फेस था वो बिल्कुल एकदम पैगी की तरह ही लग रहा था। व्हाट डिड आई से, मैंने क्या कहा था सर पैगी, पैगी कहती है कि मैंने क्या कहा था, शी मस्ट हैव रियली लाइक्ड अस एनीवे, कि उसने जो है हमें अवश्य ही पसंद किया होगा, लाइक किया होगा हमें, शी मस्ट हैव रियली लाइक्ड अस एनीवे। यू आई थिंक यू रिमेंबर कि पैगी एक बात कहती है कि भाई मैंने जो उससे क्वेश्चंस किए उसने जो है वेंडा को मोटिवेट किया डिफरेंट ड्रॉइंग्स बनाने के लिए, डिफरेंट डिजाइन बनाने के लिए। पैगी ने ये बात कही थी इन द सेकेंड लेक्चर, यू वुड फाइंड इट, कि भाई इस तरह से हम जो है कोशिश कर रहे थे, भाई हमारी ये जो बात थी ये गलत नहीं थी और इसने ही जो है मोटिवेट किया। बेस्ड ऑन दैट पैगी ने ये कहा शी मस्ट हैव लाइक्ड अस, कि उसने हमें अवश्य ही पसंद किया है, हमें अवश्य ही वो लाइक करती थी, इसलिए उसने हमें ड्रॉइंग्स दिया। यस शी मस्ट हैव अग्रीड मैडी, और उसकी इस बात पर मैडी जो है अग्री करती है, सहमत की और कहती है कि हाँ ऐसा ही हुआ होगा। एंड शी ब्लिंक्ड अवे द टीयर्स, और उसकी आंखों से आंसू बह जाते हैं, आंसू छलक आते हैं, आंसू छलकना होता है ब्लिंक्ड अवे द टीयर्स, एंड केम एवरी टाइम शी थॉट ऑफ वेंडा स्टैंडिंग अलोन इन दैट सनी स्पॉट। जब भी वो सनी स्पॉट इन द स्कूल यार्ड, स्कूल के यार्ड में धूप में जब वो सनी स्पॉट में धूप में जब वो खड़ी होती थी, और जब भी वो वेंडा के बारे में सोचती थी तो उसकी आंखों से आंसू बह जाते थे। उसकी आंखों से आंसू बह जाते थे। राइट एवरीवन, देयर इज अ लिटिल प्रॉब्लम ऑफ नेट, लेट मी जस्ट सी। कैन यू ऑल सी दिस? या इट्स ओके, ओके लेट्स फिनिश। अब वो जब भी वहां पर खड़ी रहती थी तो वो जो है इसके बारे में, वेंडा के बारे में सोचती तो उसकी आंखों से आंसू छलक जाते थे, वो रो पड़ती थी। लुकिंग स्टोलिडली ओवर एट द ग्रुप ऑफ लाफिंग गर्ल्स आफ्टर शी हैड वॉक्ड ऑफ, आफ्टर शी हैड सेड श्योर 100 ऑफ देम ऑल लाइंड अप, यानी कि वो सारी बातें सोचा करती थी बिना कुछ ज्यादा इंटरेस्ट शो किए। लुकिंग स्टोलिडली मीन्स होते हैं नॉट शोइंग इंटरेस्ट। Over the group of laughing girls, जो girls वहाँ पर laugh करती थी, हंसती थी, जब वो ये कहती थी कि 100 dresses are lined up there,
और जब वो वहां से चली जाती थी वेंडा, वहां से जाने के बाद जब गर्ल ये बात कह के जोर से हंसती थी, तो ये सारी बातें वो सोचती थी मैडी, और सोच करके उसकी आंखों से आंसू बहने लगते थे, वो रोने लगती थी. दिस वॉज ऑल अबाउट द टेक्स्ट चिल्ड्रन. इफ यू एवर फाइंड एनी प्रॉब्लम इन द टेक्स्ट, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है टेक्स्ट के अंदर, यू आर अनेबल टू अंडरस्टैंड, अंडरलाइन दैट, यू कैन आस्क एनी टाइम थ्रू व्हाट्सएप और द नेक्स्ट लाइव लेक्चर, एंड आई विल जस्ट गिव यू टाइम टू आस्क एनी डाउट इफ यू वांट टू आस्क एनी वन ऑफ यू.